अस्सलाम वालेकुम। बच्चों के लिए हेल्दी से हेल्दी खाना बना के उनको देना हर माँ की ख्वाहिश होती है, खासकर जब बच्चों की तबीयत ख़राब होती है, जब बच्चों को सर्दी लग जाए उस दौरान बच्चों को क्या दिया जाए, ये माँओं के लिए एक बड़ी परेशानी होती है। तो आज की रेसिपी इसी से रिलेटेड है, जो कि बच्चों को बहुत एनर्जी भी देने के साथ साथ बच्चों को अगर ठंड लग गई है तो उसके लिए भी बच्चों के लिए बहुत मुफीद है। तो सिंपल, आप जो घर में रोटी जिस आटे की बनाते हैं वो आटा आपने लेना है 1 चम्मच। उसे आपने पहले ड्राई रोस्ट अच्छे से करना है। ड्राई रोस्ट करने के बाद आपने उसमें थोड़ा सा पानी डाल के उसे मिक्स करना है और उसके बाद पानी 1 गिलास और ऐड करना है और उसे चम्मच चलाते हुए हल्की आंच पे पकाना है। सलाट होता है तो आप उसके बाद बच्चे को ये बना के दे सकते हैं। कंसिस्टेंसी आपने हमेशा अपने बेबी के हिसाब से रखनी है। 6 माह के बच्चे के लिए थोड़ा सी पतली चीज़ बना के उसे दी जाती है, जैसे दूध एकदम से दूध से उससे सॉलिड पे शिफ्ट किया जा रहा होता है, तो उसकी कंसिस्टेंसी ज़्यादा थिक नहीं होती। तो इसलिए आपने इस चीज़ का बहुत ख्याल रखते हुए बनाना है। और अगर फ्लू है, ठंड है, बच्चे को ज़ुकाम हो रहा है बच्चे को, तो उसमें भी बच्चे के लिए ये बहुत मुफीद है। देसी घी इसमें यूज़ करना है आपने, और सिर्फ 3 चीज़ें आपकी इसमें यूज़ होंगी: आटा, देसी घी और साथ में पानी। चीनी आपने 1 साल से कम के बच्चे के लिए यूज़ नहीं करनी। 1 साल से ज़्यादा का बच्चा है आप, तो उसके लिए आपने फिर चीनी ऐड कर सकते हैं। लेकिन जो 1 साल से छोटे बच्चे हैं उनके लिए इसे स्वीट बनाने के लिए आप इसमें केला शामिल कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे केले को अच्छे से मैश करके वो इसमें ऐड कर दूँगी। आप केला चाहे तो वो ऐड कर लें, चाहे तो सेब की प्यूरी बना के वो ऐड कर लें। लेकिन एकदम से आपने बच्चों को एट ए टाइम 2 चीज़ें इंट्रोड्यूस नहीं करवानी होती। अगर 6 माह का बच्चा है तो पहले आप उसे केले की प्यूरी बना के देंगे। बच्चा अगर केला उसे सूट करता है तो फिर आप उसकी किसी भी चीज़ में केले को शामिल कर सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह आपने सेब की भी प्यूरी के साथ करना है। अगर बेबी को प्यूरी सूट जो करती हैं, फिर आप उनकी कॉम्बिनेशन बना के, यानी कि 7वें महीने से कॉम्बिनेशन फॉर्म में भी दे सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी सोर्स है बच्चों को एनर्जी देने का और बच्चों को ताकतवर बनाने का। बच्चों का वेट गेन इससे बहुत अच्छा हो सकता है। और एक चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करें माएँ कि डेली बेसिस पे आपने एक ही चीज़ के पीछे नहीं पड़ जाना कि एक चीज़ जो आपके बेबी को सूट कर गई है और आपको लगता है इससे वेट गेन होगा, तो बस आप एक ही चीज़ बच्चों को बार बार देते रहें। आपने वैरायटी बच्चों को ऑफ़र करनी है। इसी के साथ अपना और अपने बच्चों का ख्याल रखिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।